हेलो वाइस पेरेंट। तो जो जियोग्राफी सूर्य बैच चली तो लेक्चर 4 रे आज डिस्कशन करबा कौन ना आर्थक्वाक। ओके, तो चलंतु। तो सूर्य बैच देखंतु। तो लेट्स स्टार्ट द वीडियो। ना आर्थक्वाक ना आर्थक्वाक माने कौन? हमें जो कहते सदाबेले भूमिकंप। भूमिकंप माने कौन? ओके, भूमिकंप माने कौन ना भूमिकंप इट इज okay, it is a shaking of earth which caused due to the release of energy along fault line। না আর্থক্বাক বা ভূমিকম্প হচ্ছে এইটা। ওকে, না কোন সেকিং মানে কোন হলি ଯିବା। পৃথিবী যেତେବେଳେ হলি যায় এই ক্ষণরে जो फॉल्ट लाइन जो एनर्जी क्रिएट ହେଇକି जो फॉल्ट लाइन जो फॉल्ट ମାନେ এইଭଳିଆ जो धार बा फटा सृष्टि करि पारे, this is called as कौन ना earthquake। okay, earthquake the sudden tremors of shaking or the earth crust is called as earthquake। okay, ना देखो hypocenter or focus। hypocenter or focus the point where the energy of earthquake is released माने कोठी fault line सृष्टि हैला। ओके, हाइपोसेंटर जोठी माने बेसी करिकी this point is called as hypocenter or focus। okay, epicenter it is the point एटा होचे गोटे point on surface ऊपर directly above the focus। the first point on the experience the wave जोठू फास्ट वेव टी स्टार्ट हैला ताकू एपिसेंटर बा फोकस कुआ जाए। फोकस तो जोठू माने रिलीज हैला एनर्जी टा जोठी कोन हैला फॉल्ट सृष्टि कला सेटा हम फोकस कहउचंदी। किंतु तार पॉइंट टा मेन पॉइंट इट इज द पॉइंट ऑन द सरफेस। भूपृष्ठर जो सरफेस पॉइंट टा सेही पॉइंट टा को कोन कहउचंदी ना एपिसेंटर। चलंतु earthquake waves are divided into देखंतु बॉडी वेव सरफेस वेव। ओके, तो देखंतु फास्ट पढ़िबा बॉडी वेव ना इट body wave created due to the release of energy in hypocenter or focus। ना body wave कोठी क्रिएट हो ना हाइपोसेंटर रे क्रिएट हो ड्यू टू हाई एनर्जी रिलीजेस। ओके, these wave travels in all direction through the body of earth। ई जो बॉडी वेव टा सब लिक्विड सॉलिड ओके लिक्विड सॉलिड स्टेट रे भी गति करि परिबो। ओके, इन द अर्थ सरफेस। ओके, तापर देखंतु बॉडी वेव को डिवाइड करले दी भाग देखंतु ना प्राइमरी वेव एंड सेकेंडरी वेव। ओके, ना प्राइमरी वेव दे आर कॉल्ड प्राइमरी वेव they move faster। ओके, faster and are fast to arrive the surface। प्रथमे प्राइमरी वेव कोठी भूपृष्ठ को आसीबो पृथ्वी जो अर्थ सरफेस फास्ट आसीबो दे आर सिमिलर टू साउंड वेव। जेमति साउंड वेव जेमति आसे सेही भले मध्य एटा आसे। ओके, and can travel through the solid liquid and gaseous material। एटा मध्य प्राइमरी वेव सॉलिड गैसेस एंड लिक्विड रे मध्य मटेरियल्स रे मध्य कोन गति करि परिबो। ओके, तो आपन को मन रखिया दरकार ना पी वेव बा प्राइमरी वेव को जगह रे ट्रैवल करि परिबो ना थ्रू सॉलिड लिक्विड एंड गैसेस materials। ओके, p wave vibrates parallel देखंतु p wave माने प्राइमरी वेव्स वाइब्रेट पैरेलल टू द डायरेक्शंस ऑफ वेव जो बाटर तरंग जो बाटे जेतबे तो आर्क शेक हो हलुची सेतबे देखिबे जो जगह जाटे फाटी की जाउथिबो सेही बाटे ही पैरेलल देकी कोन प्राइमरी वेव टी जीवो। ओके, ओके, व्हिच कॉजेस स्ट्रेचिंग एंड स्क्वीजिंग ऑफ मटेरियल जहा फल रे की स्ट्रेच माने लंबा करि दिए
फाटिबारे लंबा कर दिए और स्क्वीजिंग माने चेप्टा करने साहाଯ୍य करे ओके स्क्वीज ओके ना सेकेंडरी वेव दे आर कॉल्ड as secondary wave which arrive at the time ओके lacks primary wave जेते बेले प्राइमरी वेव सरीबो तापर सेकेंडरी वेव आसी ओके दे कैन ट्रैवल ओनली थ्रू द सॉलिड ओके तो आपन को कहि रखबी ना सॉलिड वेव जेते बेले प्राइमरी वेव सरीबो पळेबो तापर सेकेंडरी वेव आसीबो जहा कि ओनली ट्रैवल्स इन सॉलिड मटेरियल ओके तापर सेकेंडरी वेव वाइब्रेट्स इन परपेंडिकुलर टू द वेव डायरेक्शन व्हिच creates and trot ओके ना मु कहि रखिबी प्राइमरी एते हार्मफुल नो ओके बट सेकेंडरी बोथ हार्मफुल ड्यू टू देखंतु सॉलिड मटेरियल रे ही जीवो ओके पुनी धीरे धीरे जीवो पुनी परपेंडिकुलर करके जीवो देखंतु जेते बेले गोटे फाटो देकी प्राय पैरेलल हेकी जीवो सेते बेले कोन ना तार कम क्षतिग्रस्त कर आप निजे देखिपारे मन कर ये देखो फाट सृष्टि करी बाटे पुणी गोटे जीव तो आउ कि फाट क्रिएट कर ना जदि परपेंडिकुलर हो मन कर ये गोटे लाइन जाऊँगी तार परपेंडिकुलर हो तो कौन हम कि विराट बड़ भाव में ये फाट सृष्टि कर ओके बुझिपारे से सेकेंडरी वेव मारात्मक टिके कौन हार्मफुल अच्छी ह्यूमन बींग्स ओके जहाँ फल कि बड़ बड़ कौन खाल सृष्टि कर घर बर भांगी दे पार ओके तो चलतु नेक्स्ट स्लाइड को देखो प्राइमरी वेव रो देखो तार ग्राफ रे देखो देखो फास्ट प्राइमरी वेव आसो जहाँ कौन सॉलिड लिक्विड एंड गैसियस मटेरियल पास करके जीव देखो देखो अराइव टाइम फास्ट आसला कौन ना प्राइमरी वेव तापर सेकेंडरी वेव आसो ना सेकेंडरी वेव जिते बेले आसो ना देखंतु ये से ना पैरेलल हेकी जीवो पी वेव प्राइमरी वेव जिते बेले अर्थ सरफेस टा शेकिंग हबो शेक हबो जिते फॉल्ट हाई एनर्जी रिलीज हबो एवं फॉल्ट सृष्टि करिवो से फॉल्ट देकी पैरेलल हेकी पळिवो बट देखंतु सेकेंडरी वेव रे सेही वाला सृष्टि होउची कोन ना जिते बेले एटा तो जानिचंती जिते बेले प्राइमरी वेव लैक्स करिवो सेते बेले कोन सेकेंडरी वेव आसबो तापर देखो सेकेंडरी वेव ओनली गोज थ्रू द सॉलिड मटेरियल ओके ओनली सॉलिड मटेरियल जीवो और देखो ये जिते बेले पैरेलल हेकी जाउथिला एठी किंतु ना सेकेंडरी वेव कोन ना परपेंडिकुलर टू द फॉल्ट जो टू एनर्जी रिलीज होची ओके आरआई पेम फास्ट हो तब देखो ना सरफेस वेव ना सरफेस वेव होची जो वेव जोटा प्राइमरी सेकेंडरी आउ तापर जोटा आसो सेटा होची सरफेस वेव जार एम्प्लीट्यूड भारी जोर थाए एम्प्लीट्यूड बहुत सख्त जदि बहुत रेयर आसो देखा मिले जो सरफेस वेवटा बहुत सांघातिक ओके यहाँ आसले बहुत धन जीवन हंतसंत कर ओके तो चलतु तो कौन कौन पढ़ले ना प्राइमरी वेव सेकेंडरी वेव एंड सरफेस वेव ओके तो चलतु नेक्स्ट स्लाइड को ना सरफेस वेव या बॉडी वेव इज इंटरैक्ट विथ द सरफेस रॉक एंड जनरेट सरफेस वेव व्हिच मूव्स अलोंग द सरफेस ऑफ रॉक रो सरफेस भेदी जाइकी देखो केते तार एम्प्लीट्यूड अच्छे ना बहुत एम्प्लीट्यूड अच्छी बोली रॉक पर्यंत जाई पारुची ओके दे आर द लास्ट रिपोर्ट ऑन seismograph and are most destructive they are cause displacement of rock and structural collapse okay एटा भारी कौन कहते डिस्ट्रक्टिव भारी मारात्मक जहाँकि घर फर भांगी दे पारे एटा ओके प्राइमरी और सेकेंडरी एते घातक नुहे बट सरफेस वेव जोटा कि बहुत घातक ओके ना सरफेस वेव आर डिवाइड इनटू देखो टू कैटेगरीज पुनी सरफेस वेव को टू कैटेगरीज डिवाइड कले फास्ट आम पढ़ले बॉडी वेव तापर सरफेस वेव बॉडी वेव रे प्राइमरी वेव सेकेंडरी वेव तापर सरफेस वेव आसला सरफेस वेव रे देखंतु पुनी सरफेस वेव डिवाइड इनटू टू टाइप्स कौन लव वेव एंड रेलिक्स वेव देखंतु फास्ट पढ़िया ना लव वेव इट इज द फाटेस्ट सरफेस वेव एंड मूव्स ग्राउंड साइड टू साइड देखंतु इट फाटेस्ट लव वेव बहुत जल्दी पळेबो आसिला भुस्किना पळेला मनकर आसिला फुस्किना पळेला आसिकी फुस्किना पळेला ओके किंतु प्राइमरी वेव आसब ये जीव धीरे धीरे पंके मंके जीव
पुणी सेकेंडरी वेव ताठार धीरे धीरे जीव देखो जोटा आसो फुसकिना जीव से जानते जोटा सागे सागे आसो सागे सागे पड़े से बहुत भल आउ जोटा धीरे धीरे आसो से बहुत खराब ओके धन जीवन हानि कमी हानि नहब से कौन भल ओके कौटा ना लव वेव ओके now confined to the surface to cross love wave produce entire horizontal motion सदाबले कौन horizontal motion करके जीव कि ओके तो relics wave ना its rolls along the ground similar to the wave rolls across a lake समुद्र मध्य एटा सृष्टि करे देखो ओके ना it moves the ground up down side to same direction that's the wave is moving देखंतु एई भाले जीव अप डाउन हे कि जीव एटा अप डाउन तळको आसी ऊपर को तळको आसी ऊपर को ओके the most of the shaking during an earthquake is due to the relics wave देखंतु बहुत प्राय मैक्सिमम टाइम relics wave द्वारा ही कोन ना earthquake टी कोन होची जैसे देखा दोची सब which can be much larger than other wave जहा कि जे प्राइमरी वेव सेकेंडरी वेव ठारू भी बहुत बड़ और लव वेव ठारू भी मध्य ओके तो चलंतु नेक्स्ट स्लाइड को ना शैडो जोन माने कोठी भोर मात्रा माने बेसी मात्रा रे कोन ना अर्थक्वेक बा भूमिकंप होउची तो चलंतु शैडो जोन देखंतु शैडो जोन होउची सेही जोन शैडो जोन आर दोज स्पेसिफिक एरिया वेयर सिस्मिक वेव जो अर्थक्वेक रो सिस्मिक वेव जो सिस्मिक जहाँ कहती कौन ना सिस्मोलोजी जहाँ को आम कहते जो आम एनालिसिस करि पारुचंती स्टडी ऑफ अर्थक्वेक इज कॉल्ड एज सिस्मियोलॉजी ओके सेही भले जो जगह रे स्पेसिफिक एरिया वेयर वेव सिस्मिक वेव माने अर्थक्वेक रो वेव आर नॉट रिपोर्टेड सेटा को शैडो जोन बा कौन कहते शैडो जोन बोली कहते ओके दिस जोन आर डिस्टिंक्ट फॉर पी एंड प्राइमरी वेव एंड सेकेंडरी वेव देखो विदिन द डिस्टेंस ओके up to kete 105 degree from the epicenter has recorded the arrival of both wave माने केते 105 डिग्री देखंतु नेक्स्ट स्लाइड रे आपन को ग्राफ देखि दउची देखंतु 105 देखंतु 105 ओके 105 डिग्री भीतर रे ना आपन को कौन कहली within 105 degree from epicenter record the arrival of both wave माने प्राइमरी वेव आउ सेकेंडरी वेव टी कोन रेकॉर्ड करि परिबो ना एई जोन रे प्राइमरी वेव आउ सेकेंडरी वेव आसीयो बोली जानि परिबा तो जोन बिटवीन 105 degree and 145 degree from the epicenter is identified as a shadow zone for both type of wave कोन ना को जगह रे 105 degree to 145 degree जोटार की शैडो जोन जोटा की ना शैडो जोन आर दो स्पेसिफिक एरिया वेयर सेस्मिक वेव आर नॉट रिपोर्टेड जोठी की आमे सेस्मिक रिपोर्ट पाई परिबानी ओके ना कोन आसीबो कोन नै सेतमे बहुत मारात्मक आमे जानि परिबानी ओके बियॉन्ड 105 डिग्री जोन डज नॉट रिसीव सेस्मिक वेव ओके जोठी की सेस्मिक वेव टी रिसीव करिवनी thus the shadow zone of S wave is much larger than the P wave तो एट को हम जानि परिबा ना कोन na secondary wave is most larger than the primary wave. The P wave appears at the kete na 145 degree from the epicenter na P wave primary appears कोठी करिपो ना 145 degree from the epicenter. Okay? आपन कहली ना कोन 105 डिग्री आपन कहि देली आपन एठी मन एनालिसिस करिके आपन देई पारे देखंतु एठी शैडो जोन ऑफ पी वेव एठी पी वेव किछि रिपोर्ट दबनी नो डायरेक्ट पी वेव एठी आसी परिबनी केबे बुझिली एई साइड भी आसी परिबनी ओके आ एठी जो रहिला एठी प्राइमरी वेव निहाती दबो ओके तो चलंतु बैक करके देखि दबा एठी कोन the velocity of wave is directly proportional to the density of material through which
the travel. Now velocity of wave, now velocity of wave omega is directly proportional to the velocity is directly proportional to the density of material through which the ମାନେ ଯୋଉ ମେଟେରିଆଲରେ ସେ ଟ୍ରାଭେଲ କରୁଛି ଓକେ ତାର ଡେନ୍ସିଟି ଅଫ ମେଟେରିଆଲ ଓକେ through which they travel ଯୋଉ ଭେଲୋସିଟିରେ ଯୋଉ ଆମେ କହୁଛନ୍ତି ନା ଭେଲୋସିଟି ଅଫ ଏ ୱେଭ ଗୋଟିଏ ୱେଭର ଭେଲୋସିଟି ତାର ଭେଲୋସିଟି ଅନୁସାରେ ଡାଇରେକ୍ଟଲି ପ୍ରୋପୋର୍ସନାଲ ଟୁ ଦ କାହା ସାଙ୍ଗେ ନା କୋଉ ମିଡିୟମରେ ଯାଉଛି ବା କୋଉ ମେଟେରିଆଲରେ ଯାଉଛି ତ ଆପଣମାନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଦେଖନ୍ତୁ ପ୍ରାଇମେରୀ ୱେଭ ଦେଖନ୍ତୁ ଆସିଲା ଧୀରେ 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 ଖସିଲା ପୁଣି ଗଲା ଓକେ ଓକେ ତ ଚାଲନ୍ତୁ ନେକ୍ସଟ ସ୍ଲାଇଡକୁ এটা ତ ଆପଣଙ୍କୁ କହିଦେଇଛି ଆପଣ ନିଜେ ଆନାଲିସିସ୍ କରିପାରିବେ ଓକେ ନା ଦେଖନ୍ତୁ ଟାଇପ ଅଫ ଆର୍ଥକ୍ୱାକ୍ ନା ଟେକ୍ଟୋନିକ ଦେଖନ୍ତୁ ଏଇଠି ଦେଖନ୍ତୁ ଟେକ୍ଟୋନିକ ପ୍ଲେଟ୍ ଦ୍ୱାରା ନା ପ୍ରକୃତରେ ଆର୍ଥକ୍ୱାକ୍ଟି କ'ଣ ପାଇଁ ହେଉଛି ଭୂମିକମ୍ପ କ'ଣ ପାଇଁ ହେଉଛି ନା ପ୍ଲେଟ୍ ଟେକ୍ଟୋନିକର କ'ଣ ଘର୍ଷଣ ବା ଫଲ୍ଟ ଯୋଗୁଁ କ'ଣ ହେଉଛି ନା ଦ earthquake ସୃଷ୍ଟି ହେଉଛି they are caused due to the sliding of rock along a fault plane okay volcanic eruption ଦ୍ୱାରା ମଧ୍ୟ ହେଉଛି they are confined to the area of active volcano ଯୋଉଠାରେ ବାରମ୍ବାର ହେଉଛି active volcano okay they are caused due to the explosion of କ'ଣ volcanoes and the corresponding to the tectonic disturbance ଯୋଉଠି plate tectonic disturbance ହେଉଛି ଯୋଉଠାରେ ବଢି ବଢି ଯାଉଛି ସେଇ ଜାଗାରେ ହିଁ ବେଶୀ volcanic ଦ୍ୱାରା ହିଁ earthquake ମଧ୍ୟ ଦେଖାଯାଉଛି collapse ପୁଣି they are caused in area of intensity mining activities where the roof of underground mines collapse causing minor tremors okay एक्सप्लोजन जो ब्लास्ट करूछंती न्यूक्लियर रिएक्टर जो केमिकल देकी जो फटौछंती ओके से द्वारा मथि कोन earthquake सृष्टि होछि ओके द इंपोर्टेंट फैक्ट द seismograph is an instrument that record the wave of reaching of surface जोटा कि को वेव आसुछि ना केबे केते केते एम्प्लीट्यूड देकी जाईछि तार मैग्नीट्यूड केते ओके ना Richter scale it is known as the magnitude scale of okay it measure the energy released during the quake I mean Richter scale रे कोन मापिबा ना magnitude of the earthquake okay it express in absolute number 0 to केते 0 to 10 भाबरे थिबो तो Richter scale केते 0 to 10 रे नंबरिंग हेतिबो जोटी कि 1 2 3 भाबरे से बडा मेजरिंग हेतिबो कोठी केते परिमाण रो कोन earthquake हिची से अनुसार देखैबो ओके मर्सिकल सेल ना इट इज कॉल्ड एज इंटेंसिटी स्केल ओके एटा इंटेंसिटी earthquake रो केते इंटेंसिटी मेजर द विजिबल डैमेज कॉज द earthquake ओके रेंजिंग फॉर 1 to 12 ओके तो चलंतु नेक्स्ट ना को जोन रे बेसी earthquake जोन इन इंडिया तो देखंतु फास्ट करी कहबी आपनकर ई रेड जोन रे हाई ओके अरुणाचल प्रदेश आसाम नागालैंड मणिपुर मेघालय ओके त्रिपुरा ओके मिजोराम एठी मैक्सिमम earthquake होची से भला देखि परिबो उत्तराखंड किछि अंश ओके तापर बिहार किछि अंश ऊपर भाग जो नेपाल तळ भाग आडको ओके देखंतु जम्मू काश्मीर किछि भाग ओके हिमाचल प्रदेश रो किछि भाग एवं किछि वर्ष मध्य रे माने आपण माने देखि पारथबे जाकी मध्य गुजरात रे मध्य टिके हि ओके ए आपण देखि पारथबे लद्दाख रे जाकी लो एठी आपण देखि पारथबे एटा जोन सब जोन देखंतु टिके टिके होची किंतु मैक्सिमम देखंतु हाई जोन रो अछि कोन आसाम अरुणाचल प्रदेश नागालैंड मणिपुर मेघालय मिजोराम त्रिपुरा ओके आपण मध्य गुजरात रे मध्य देखि पारथबे ओके आउ मध्य देखि पारथबे एठी अंडमान निकोबर मध्य होची ओके तो थिला आजिरो या टॉपिक ना देखंतु सुनामी मध्य पढि दबा ना देयर आर लॉन्ग वेवलेंथ ओके लॉन्ग पीरियड सी वेव ओके सुनामी होची गोटे प्रक्रिया जेते बेले समुद्र मध्य रे ओके प्लेट टेक्टोनिक रो फ्रिक्शन द्वारा जदि प्लेट टेक्टोनिक निज निज मध्य रे परस्पर मध्य रे कोन होती
ବାଡ଼େଇ ହୁଅନ୍ତି, ଯାହା ଫଳରେ କି ବଡ଼ ଧରଣର ସୁନାମି ବା wave of water is flowed from the surface area ବା beach ଏରିଆରେ, ଯାହା ଫଳରେ କ'ଣ କ୍ଷତିଗ୍ରସ୍ତ ହୁଏ ନା ଯେଉଁ ସେଇ ସାଇଡ଼ରେ ଯେଉଁ ଲୋକ ବସବାସ କରୁଥିବେ ତାଙ୍କୁ ବେଶୀ କ୍ଷତିଗ୍ରସ୍ତ ହେଇପାରେ। ଓକେ, ଦେଖନ୍ତୁ ନା these are long wavelength, long period of sea wave or tidal wave produced by the sudden or abrupt displacement of large volume of water, including when earthquake occurs in at sea। सीରେ ଯେତେବେଳେ ସମୁଦ୍ର ମଧ୍ୟରେ ଯେତେବେଳେ earthquake ସୃଷ୍ଟି ହେବ ସେତେବେଳେ ସୁନାମି ସୃଷ୍ଟି ହେବ। The effect of tsunami would occur only if the epicenter of tremors is below oceanic water and the magnitude is sufficiently high। ओके, देखो earthquake रो कौन इफेक्ट कौन कौन, ग्राउंड सेकिंग हबो, डिफरेंशियल ग्राउंड सेटलमेंट हबो, लैंड एंड मोर स्लाइड हबो, सॉइल इन लिक्विफिकेशन हबो, ग्राउंड लचरिंग हबो, एवलांच हबो, ग्राउंड डिस्प्लेसमेंट हबो, फ्लड फ्रॉम द डैम एंड लेवल फेल्युअर, फायर हबो, स्ट्रक्चरल कोलाप्स ହେଇଯିବ, ଫଲିଂ ଅବଜେକ୍ଟ ହେଇଯିବ, ସୁନାମି ମଧ୍ୟ ସୃଷ୍ଟି ହେବ। ଓକେ, ତ ଆଜିର ଟପିକ୍ ଥିଲା ଏଇଟା। ତ ଆପଣଙ୍କୁ ଭଲ ଲାଗିଥିବ, ତ ମୁଁ କହି ରଖିବି as well as possible ଲାଇକ୍ କମେଣ୍ଟ ସେୟାର with your friends। ଓକେ, ତ ଚାଲନ୍ତୁ, ଏତିକି ଥିଲା ଆଜିର ଟପିକ୍, ତ ରହୁଛି।